चैनल आई एम सना। तो आज मैं लाई हूँ बहुत ही रिक्वेस्टेड चैलेंज लेकर आई हूँ जिसका नेम है बर्प एंड हिकअप्स चैलेंज, जो मैं आज करने वाली हूँ। सो ये चैलेंज मैंने इससे पहले कभी नहीं किया, मैंने घर पे भी कभी नहीं ये चैलेंज ट्राई किया था कि हिकअप्स प्लस बर्प आएगा भी कि नहीं। हाँ, लेकिन जो मैंने कोल्ड ड्रिंक लिया है उससे तो मुझे बर्प आने वाला है और मैं कोल्ड ड्रिंक बहुत कम पीती हूँ, बहुत कम, बोलो तो ना के बराबर। एंड आई डोंट नो कि मैं कैसे पीऊँगी। और ये है पूरा बॉटल है एंड ये मैगी मैंने लाया है। तो ये मुझे आप देख सकते हो कितना ये रेड लग रहा है, बहुत ही। मैंने इसमें चिल्ली ऐड किया है एंड मैं थोड़ा सा और चिल्ली ऐड करने वाली हूँ ताकि मुझे हिकअप्स आ जाए। तो लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। तो चलिए चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, एंड मेरे चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर देना एंड मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको ये चैलेंज कैसा लगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए स्टार्ट करते हैं चैलेंज। तो सबसे पहले मैंने एक मैगी ले लिया है और मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ चिली पाउडर। देखते हैं, देखिए मैंने इतना लिया है, देखते हैं, मैं पूरा नहीं ऐड करूँगी। चलिए जाओ गाइस, मैंने इतना ऐड किया, मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है, बहुत ज़्यादा फीका हो जाएगा क्योंकि मैंने इसमें ऑलरेडी बहुत ऐड किया हुआ है। क्योंकि ये आप देख सकते हैं कितना रेड लग रहा है। मैं मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। मिक्स कर लिया है अच्छे से। अब चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं मुझे हिकअप्स आते हैं या नहीं। काफी ये स्पाइसी हो गया गाइस। मैं अच्छे से मोटी होने वाली हूँ क्योंकि मैं अभी डाइट पे थी एंड मैंने चैलेंज के लिए डाइट तोड़ा है। Oh no! हिकअप्स आ जाओ, आ ही नहीं रहा ना, मुझे बर्फ आ रहे। मुझे स्पाइसी लग रहा है। आ रहा है, आ रहा है, बर्फ आ रहा है। No, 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 no. I know. आ गया, बहुत ही गंदा आता है। No, no, एक no, आया। no.
खत्म में हिकअप्स नहीं आया। बहुत ज्यादा स्पाइसी गाइस, बहुत ज्यादा कान फटने वाला है मेरा। कोई कुछ करो, डॉक्टर को बुलाओ। हाँ। ये मुझे पीने का दिल नहीं कर रहा है। दो आ गए बर्फ। तीसरा पता नहीं आएगा कि नहीं। हिकअप्स में मैं हार गई, हिकअप्स नहीं आया। मैं इससे ज्यादा नहीं पी सकती स्प्राइट गाइस, मेरा पेट फुल हो चुका है। मैंने इतना पी लिया, आई थिंक पता नहीं कितना पी लिया। मुझे 2 बर्फ आ चुके हैं एंड 0 हिकअप्स आए हैं। गाइस मैं थोड़ा सा और पी के देखती हूँ हिकअप्स या बर्फ फिर आ जाए। हिचकी आ रहा है इसलिए मैंने स्टार्ट जल्दी से कर दिया। अभी रुक गया, अभी तो आ रहा था। आओ रुक रुक के आ रहा है। आओ यार आओ, मैगी खत्म हो गया है। कोई नहीं गाइस, हिकअप्स आते रहेगा क्योंकि मुझे हिकअप्स जब आते हैं ना तो पूरे दिन चलते रहते हैं, तो मुझे ऐसा चलता रहेगा। तो इसमें क्या कर सकते हैं गाइस, हिकअप्स चलता रहता है, रुकने वाला नहीं है। तो मेरे आई थिंक 3-4 हिकअप्स आ चुके हैं एंड 2 बर्फ आए मुझे। पीछे में मुझे बहुत सारे बर्फ आए थे जब मैंने कैमरा ऑफ किया था, क्योंकि मुझे लगा कि अब नहीं आएंगे, बट मुझे आ गए थे पीछे में। सो गाइस ये हिकअप्स आते रहेंगे। तो आपको ये चैलेंज कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो ये हिस्ट्री मुझे आते रहेंगे एंड आपको कोई भी न्यू वीडियो या न्यू चैलेंज आपको देखना है तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा चाहिए। तो मैं चलती हूँ, फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलती रहूंगी। तब तक के सॉरी गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू।